हेलो दोस्तों, मैं हूं शम्स। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल नेचुरल डाइट प्लान पर। आज हम जानेंगे हड्डियों से कट कट की आवाज क्यों आती है, इसकी वजह क्या है और कैसे ठीक होगा। हड्डियों से आने वाली कटकट की आवाज को मेडिकल भाषा में क्रेपिटस कहते हैं। आजकल की लाइफ स्टाइल में कुछ भी खा लेने की आदत शरीर में न्यूट्रिशन की कमी पैदा कर देती है। ये कमी कम उम्र के लोगों में भी पाई जा रही है। इसका कारण है अनहेल्दी फूड, जिसमें कैल्शियम, विटामिन डी और जरूरी मिनरल्स की कमी होती है। ऐसे में हड्डियों से जुड़ी बीमारियां घेरने लगती हैं। हड्डियों के जोड़ों में कटकट की आवाज काफी सारे लोगों के शरीर में होती है। सामान्य तौर पे इसमें दर्द नहीं होता, लेकिन इसे हल्के में न लें। कई बार कटकट की आवाज की वजह हड्डियों को गंभीर बीमारी भी हो सकती है। तो आइए जानते हैं हड्डियों से आने वाले कटकट की आवाज के कारण और उपाय के बारे में। उससे पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। कारण देखा गया है कि उम्र बढ़ने के साथ जोड़ों में कुछ कार्टिलेज खराब हो जाते हैं। इसकी वजह कैल्शियम की कमी माना गया है। कैल्शियम की कमी से जॉइंट्स में एयर बबल्स बन जाते हैं, जो चलने में फटते हैं और हड्डियों के बीच की कुशनिंग घिसने लगती है, जिसके कारण हड्डियां कमजोर हो जाती है और जॉइंट से कट की आवाज आने लगती है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो समझ जाइए शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई है। तो घबराइए नहीं, आइए जानते हैं उपायों के बारे में। हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए कैल्शियम, आयरन और विटामिन सी की जरूरत होती है। इन चीजों को अपनी डाइट में शामिल करने से हड्डियों से आने वाली कटकट की आवाज खत्म हो जाती है। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि दूध, दही, पनीर, सोयाबीन, बादाम, हरी सब्जियां, संतरा एवं रागी वगैरह में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है। पर क्या ये जानते हैं कि इनसे भी अधिक मात्रा में कैल्शियम कई और चीजों में भी पाया जाता है? जी हाँ, रिसर्च से ये पता चलता है कि दूध, दही, पनीर से भी 10 गुना ज्यादा कैल्शियम इन चीजों में पाया गया है। क्या है वो चीजें, आइए जानते हैं। नंबर 1, फूल गोभी के पत्तों में। नंबर 2, कड़ी पत्ता में। नंबर 3, ड्रम स्टिक यानी सहजन में। नंबर 4, सफेद तिल और जीरा में। इन्हीं चारों में रिच कैल्शियम पाया जाता है, पर हम इसका इस्तेमाल न के बराबर ही करते हैं। जैसे फूल गोभी की सब्जी तो हम खाते हैं, पर पत्तों को फेंक दिया करते हैं, क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि इसमें रिच कैल्शियम पाया जाता है। जाने अनजाने में ही सही, या यूं कहें जानकारी के अभाव के कारण गलतियां तो हमसे होती रही हैं, पर अब ऐसा नहीं करेंगे। इनको हमने डाइट प्लान में जरूर शामिल करेंगे और भरपूर फायदा उठाएंगे। अब आइए जानते हैं इनका उपयोग कैसे करें। लंच टाइम में ताज़ा फूल गोभी के लगभग 100 ग्राम पत्ते लें, उसको अच्छी तरह से धो लें और खाना खाने से पहले चबाकर खाएं। फिर तुरंत बाद खाना खा लें। खाना खाने के बाद चाय के चम्मच से 1 चम्मच सफ़ेद तिल और 1 चम्मच जीरा लें। दोनों को मिक्स कर इसे भी चबा कर सौंफ की तरह खाएं। खाने में ड्रम स्टिक यानी सहजन की सब्जी ज़्यादा खाएं या सूप बना कर लें। रात में लगभग 100 ग्राम कड़ी पत्ता लें, उसकी चटनी बना लें और उसी चटनी से आटा गूंथकर रोटी पकाएं और खाएं। इन चारों में से किसी एक को भी अगर रोजाना नियमित रूप से सेवन करते हैं तो कहीं भी कैल्शियम ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपके हड्डियों की सारी समस्याएं भी दूर हो जाएंगी। अपने आप को चुस्त और दुरुस्त पाएंगे, नींद भी अच्छी और गहरी आने लगेगी। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो आपके लिए लाता रहूं। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूं। मिलते हैं फिर से किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हमें दे इजाजत। हैव ए नाइस डे।